बोलो खाटू श्याम की। मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ये तोरण द्वार है श्री श्याम शरण। जो लोग रिंगस से निशान यात्रा लेकर आते हैं वो इसी रास्ते से आते हैं और फिर यहीं से इसी द्वार से होते हुए बाबा खाटू श्याम के दर्शन के लिए आगे बढ़ जाते हैं। ये है खाटू श्याम जी का पवित्र धाम। मेरे पीछे कुछ ही दूरी पर भगवान श्री खाटू श्याम जी का भव्य मंदिर स्थापित है। मंदिर की तरफ जाने के कई रास्ते हैं, उन्हीं में से एक रास्ता ये भी है जहाँ इस समय हम खड़े हैं। ये जो हाथों में ध्वजा आप देख रहे हो, ये वो भक्तजन हैं जो इस ध्वजा को अपने हाथों में लेके रिंगस से यहाँ तक आते हैं। बाबा खाटू श्याम जी के दर्शन में इस निशान यात्रा का भी बहुत महत्व है। ये निशान यात्रा यहाँ से 18 किलोमीटर दूर एक जगह है रिंगस, वहाँ से शुरू होती है। भक्त अपने हाथों में ये निशान यात्रा लेकर रिंगस से अपनी शुरुआत करते हैं और यहाँ बाबा के मेन मंदिर तक आते हैं। इस निशान यात्रा के माध्यम से भक्त अपने मन की मनोकामनाएं बाबा खाटू श्याम जी को अर्पित करते हैं। इस निशान यात्रा का बाबा खाटू श्याम जी के दर्शन में बहुत महत्व है, क्योंकि भक्त इसे बहुत ही मन से, बहुत ही पवित्र ध्यान से यहाँ तक लेकर आते हैं। लखदातार, हारे का सहारा बाबा श्याम, खाटू नरेश, शीश के दानी और न जाने ऐसे कितने ही नाम जो बाबा खाटू श्याम जी को उनके भक्तों के द्वारा पुकारे जाते हैं। ये है श्री श्याम कुंड। कहते हैं कि बाबा खाटू श्याम जी का शीश यहाँ विद्यमान है। बाबा खाटू श्याम जी का ये श्याम कुंड बहुत ही पवित्र है। यहाँ इस कुंड का पानी कभी भी खत्म नहीं होता। भक्त यहाँ पर स्नान करते हैं और चरणामृत भी लेते हैं। इस कुंड में नहाने से लोगों के पाप, दुख, दर्द खत्म हो जाते हैं और यहाँ लोगों की ऐसी ही मान्यता है। ये है खाटू श्याम जी का विशाल मंदिर और लाइन में लगे हुए सैकड़ों भक्त। न जाने कितने ही लोग यहाँ भगवान श्री खाटू श्याम जी के दर्शनों के लिए आते हैं। भगवान खाटू श्याम जी के दर्शन करने के लिए लोग इस तरह से बेचैन, इस तरह से भरोसे से, इस विश्वास से यहाँ आते हैं कि भगवान खाटू श्याम जी उनकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। कहते हैं कि जिसके साथ, जिसको अपने ऊपर से भरोसा खत्म हो जाता है या जिसको लगता है कि दुनिया में उसके लिए कोई भी नहीं है, तो भगवान श्री श्याम उसका सहारा बन जाते हैं। इसीलिए इन्हें हारे का सहारा भी कहते हैं। वैसे तो ये गांव है, लेकिन क्योंकि यहाँ बाबा खाटू श्याम जी के सर की पूजा होती है, इसीलिए इस गांव का नाम खाटू श्याम जी के नाम से मशहूर हो गया है। यहाँ पर भीम के पुत्र और घटोत्कच के ज्येष्ठ पुत्र बर्बरिक के सिर की पूजा होती है। यह मंदिर करीब 1000 साल पुराना है। बाबा श्याम के चौखट पर आकर यहाँ जितने लोग भी आते हैं उनके दुख दर्द खत्म हो जाते हैं, ऐसा उनका विश्वास है और ये सच भी है। बाबा श्याम के चौखट से कोई भी खाली हाथ निराश नहीं लौटता है, बस दिल में श्रद्धा और मन में विश्वास है। ये है बाबा खाटू श्याम जी का विशाल मंदिर।
हमने अभी अभी दर्शन किए, मन को इतनी शांति मिली, इतना अच्छा लगा और भगवान ने बुलाया। कहते हैं कि भगवान के दर पर जब तक वो खुद ना बुलाएं कोई नहीं आ सकता। शीश के दानी बाबा खाटू श्याम जी का संबंध महाभारत काल से है, क्योंकि बाबा खाटू श्याम जी भीम के पुत्र थे और वो भीम की तरह ही अति बलशाली और क्षमतावान थे। इन्हीं असीमित प्रतिभाओं से प्रसन्न होकर भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें कलयुग में अपने नाम से पूजे जाने का वरदान दिया था। खाटू श्याम जी का असली नाम बर्बरिक था। बर्बरिक देवी के उपासक थे। उन्होंने देवी से वरदान में 3 बाण लिए थे जो कि अभेद्य थे। बर्बरिक के पास वो ताकत थी कि जब वो 3 बाण चलाते तो पूरे ब्रह्मांड को जीत सकते थे। जब उन्हें कौरव और पांडवों के युद्ध के बारे में पता चला तो उन्होंने अपनी माँ से आज्ञा ली और कहा कि माँ, मैं महाभारत का युद्ध देखना चाहता हूँ और कुरुक्षेत्र के मैदान में जो भी दल हारेगा मैं उसकी तरफ से युद्ध करूँगा ताकि उन्हें जिता सकूं। माँ ने उन्हें कुरुक्षेत्र जाने की इजाज़त दी थी। वीर बर्बरिक न सिर्फ एक बहुत बड़े योद्धा थे बल्कि एक बहुत बड़े दानी भी थे। जब वो कुरुक्षेत्र के मैदान की तरफ चलने लगे तो भगवान श्री कृष्ण को ये आभास हुआ कि बर्बरिक युद्ध क्षेत्र में आ रहे हैं। भगवान कृष्ण इस बात को जानते थे कि यदि बर्बरिक ने युद्ध क्षेत्र में कदम रखा तो निश्चय ही हार पांडवों की हो जाएगी। इसलिए भगवान कृष्ण ने एक साधु का वेश बनाया और बर्बरिक से मिलने के लिए उनके रास्ते में चले गए। वहाँ पहुंचकर भगवान कृष्ण ने बर्बरिक से कहा कि आप तो बहुत बड़े योद्धा लगते हो, क्या अपने कौशल का कुछ रूप नहीं दिखाओगे? साधु वेश में भगवान श्री कृष्ण से ये बात सुनने के बाद वीर बर्बरिक ने कहा, ठीक है भगवान, मैं जो सामने पेड़ आपको दिखाई दे रहा है इस पर अपने 3 बाण चलाऊंगा और इस पेड़ के सारे पत्तों को बींधकर ये बाण मेरे तरकश में वापस लौट आएंगे। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, ठीक है, मैं देखना चाहता हूँ। साधु वेश में भगवान कृष्ण से आज्ञा लेने के बाद बर्बरिक ने अपने 3 बाण पेड़ की तरफ करके चला दिए। कुछ ही देर में भगवान बर्बरिक के 3 बाणों ने उस पेड़ के सारे पत्तों को बींध दिया और फिर एक तीर भगवान कृष्ण के पैर के अंगूठे के ऊपर आकर खड़ा हो गया। ये देखकर भगवान कृष्ण अचंभे में पड़ गए, क्योंकि जो पत्ता भगवान कृष्ण ने अपने पैरों के नीचे छुपा लिया था, बाण भी वहीं आकर रुक गया था। बर्बरिक द्वारा चलाया गया एक तीर जब भगवान श्री कृष्ण के पांव के ऊपर आकर रुक गया तो भगवान श्री कृष्ण समझ गए कि बर्बरिक कोई साधारण योद्धा नहीं है और यदि इन्होंने कुरुक्षेत्र के युद्ध में भाग लिया तो हार निश्चय ही पांडवों की हो जाएगी। ये सोचकर भगवान श्री कृष्ण ने बर्बरिक से कहा कि बर्बरिक, तुम तो बहुत बड़े महान योद्धा और बहुत बड़े दानी भी, तो क्या मुझ गरीब को कोई दान नहीं करोगे? बर्बरिक ने साधु वेश में भगवान श्री कृष्ण की बात को सुना और उनसे पूछा कि ब्राह्मण देवता, आप क्या चाहते हैं? श्री कृष्ण ने उनसे कहा कि हे बर्बरिक, मैं तुम्हारा शीश चाहता हूँ। जब भगवान कृष्ण ने बर्बरिक से उनके शीश की मांग की तो बर्बरिक समझ गए कि ये कोई मामूली ब्राह्मण नहीं है बल्कि कोई और ही है। उन्होंने साधु वेश में भगवान कृष्ण से कहा कि हे प्रभु, मैं आपको अपना शीश अवश्य दूंगा, किंतु उससे पहले मैं आपका परिचय जानना चाहता हूँ। बर्बरिक की ये बात सुनकर भगवान कृष्ण ने उन्हें अपना असली रूप दिखाया। जब असली रूप बर्बरिक ने देखा तो उन्होंने भगवान कृष्ण को अपना शीश भी खुशी खुशी दान कर दिया। जब युद्ध खत्म हुआ तो पांडव इस बात पर आपस में बहस करने लगे कि युद्ध किसकी वजह से जीता गया है। उन्हें लगता था कि ये सारा युद्ध उन्हीं की वजह से जीता गया है। जब ये बात भगवान कृष्ण ने सुनी तो उन्होंने पांडवों से कहा कि युद्ध के मैदान में एक ऐसा भी है जिसने पूरे युद्ध को पूरी तरह से देखा है। तब उन्होंने बर्बरिक को बुलाया और पांडवों से कहा कि इनसे पूछते हैं। कृष्ण जी के इस सवाल पर
कि युद्ध किसने जीता? बर्बरिक ने जवाब दिया कि मैं जब ऊंचे टीले से पूरे युद्ध को देख रहा था तो मैंने देखा कि पूरे युद्ध में सिर्फ और सिर्फ भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र चल रहा है, वही दुश्मनों का सिर कलम कर रहे हैं और द्रौपदी महाकाली का रूप रखकर रक्तपान कर रही है। बर्बरिक से ये सुनकर कि सारा का सारा युद्ध तो भगवान श्री कृष्ण ने ही लड़ा है और द्रौपदी ने रक्तपान किया है, पांडवों ने अपना सिर आत्मग्लानि से नीचे झुका लिया। भगवान श्री कृष्ण ने बर्बरिक की इस बात से खुश होकर उन्हें वरदान दिया कि बर्बरिक, आने वाले कलयुग में तुम्हारी पूजा मेरे नाम यानी श्याम के नाम से होगी। उसके बाद से ही कलयुग में आज तक भगवान श्री खाटू श्याम जी की पूजा श्याम बाबा के नाम से भी की जाती है।